हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल विद्या महासागर। जनरल नॉलेज के कुछ क्वेश्चंस पढ़ेंगे, तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आज का पहला क्वेश्चन है, रीडिंग ऑफ अ बैरोमीटर गोइंग डाउन इज एन इंडिकेशन ऑफ व्हाट। बैरोमीटर में जब दिखाता है कि वो नीचे की तरफ जा रही है उसकी रीडिंग, तो वो क्या इंडिकेट करती है? ऑप्शन ए सनी डे, ऑप्शन बी रेनफॉल, ऑप्शन सी स्टॉर्म, ऑप्शन डी साइक्लोन। सोचिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। रीडिंग ऑफ अ बैरोमीटर गोइंग डाउन इज एन इंडिकेशन ऑफ व्हाट। इसका करेक्ट ऑप्शन है बी रेनफॉल। रीडिंग ऑफ अ बैरोमीटर गोइंग डाउन इज एन इंडिकेशन ऑफ रेनफॉल। बैरोमीटर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए यूज होता है। नेक्स्ट है, डेसिबल इज द यूनिट फॉर। डेसिबल एक यूनिट है, वो किस चीज के लिए है? फ्रीक्वेंसी, वेवलेंथ, साउंड, स्पीड ऑफ लाइट। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? सोचिए। डेसिबल इज यूनिट फॉर, इसका करेक्ट ऑप्शन है, इसका करेक्ट ऑप्शन है साउंड। डेसिबल इज द यूनिट फॉर साउंड। फ्रीक्वेंसी की होती है हर्ट्ज, वेवलेंथ की होती है एंगस्ट्रॉम, और स्पीड ऑफ लाइट होती है मीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट है, 1 किलोमीटर इज इक्वल टू हाउ मेनी माइल्स। 1 किलोमीटर कितना होता है इक्वल टू माइल्स के? ऑप्शन ए 0.96, ऑप्शन बी 1.82, ऑप्शन सी 0.62, ऑप्शन डी 1.12। 1 किलोमीटर इज इक्वल टू हाउ मेनी माइल्स। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? इसका करेक्ट ऑप्शन है सी 0.62। 1 किलोमीटर 0.62 माइल्स के इक्वल होता है। नेक्स्ट है, 1 हॉर्स पावर इज इक्वल टू हाउ मेनी वॉट्स। 1 हॉर्स पावर जो है कितने वॉट्स की इक्वल होती है? ऑप्शन ए 746 वॉट्स, ऑप्शन बी 747 वॉट्स, ऑप्शन सी 748 वॉट्स, ऑप्शन डी 749 वॉट्स। सोचिए इसका करेक्ट ऑप्शंस क्या होंगे। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? इसका करेक्ट ऑप्शन है ए 746 वॉट्स। 1 हॉर्स पावर इज इक्वल्स टू 746 वॉट्स। नेक्स्ट है, न्यूक्लियर फिजन इज कॉज्ड बाय द इम्पैक्ट ऑफ। न्यूक्लियर फिजन किसके इम्पैक्ट की वजह से होता है? ऑप्शन ए पॉजिट्रॉन, ऑप्शन बी इलेक्ट्रॉन, ऑप्शन सी न्यूट्रॉन, ऑप्शन डी हाइड्रोजन। न्यूक्लियर फिजन किस चीज के इम्पैक्ट की वजह से होता है? इसका करेक्ट आंसर है सी न्यूट्रॉन। न्यूक्लियर फिजन इज कॉज्ड बाय द इम्पैक्ट ऑफ न्यूट्रॉन। नेक्स्ट है, द सनलाइट स्पेक्ट्रम हैज हाउ मेनी कलर्स। जो सनलाइट का स्पेक्ट्रम होता है उसके पास कितने कलर्स होते हैं? 5, 6, 7 या 8। सोचिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। द सनलाइट स्पेक्ट्रम, सनलाइट के स्पेक्ट्रम के पास कितने कलर्स होते हैं? इसका करेक्ट आंसर है 7। 7 कलर्स होते हैं सनलाइट के स्पेक्ट्रम में। नेक्स्ट है, पेपर इज मैन्युफैक्चर्ड बाय। पेपर किस चीज से बना होता है? ऑप्शन ए वुड, ब्लीचिंग एंड रेसिन, ऑप्शन बी वुड, कैल्शियम हाइड्रोजन सल्फाइड एंड रेसिन, ऑप्शन सी वुड एंड ब्लीचिंग पाउडर, ऑप्शन डी वुड हाइड्रोजन एंड ब्लीचिंग पाउडर। सोचिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। पेपर किन चीजों को मिला के बनता है? तो इसका करेक्ट आंसर है बी वुड, कैल्शियम हाइड्रोजन सल्फाइड एंड रेसिन से मिलके एक पेपर तैयार होता है। नेक्स्ट है, सोप इज अ मिक्सचर ऑफ सोडियम और पोटेशियम सॉल्ट्स ऑफ। सोप एक सोडियम और पोटेशियम सॉल्ट, किस टाइप के पोटेशियम सॉल्ट से मिलके बनता है? ऑप्शन ए मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड, ऑप्शन बी डाइकार्बोक्सिलिक एसिड, ऑप्शन सी ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड, ऑप्शन डी टेट्राकार्बोक्सिलिक एसिड। सोप इज अ मिक्सचर ऑफ सोडियम और पोटेशियम सॉल्ट्स ऑफ। इसका करेक्ट आंसर है ए मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड से सिंगल कार्बोक्सिलिक एसिड
से सोप तैयार होता है। नेक्स्ट है द टाइप ऑफ ग्लासेस यूज्ड इन मेकिंग लेंसेज एंड प्रिज्म्स इज। किस टाइप का लेंस ग्लास यूज करा जाता है लेंस और प्रिज्म में? ऑप्शन ए सॉफ्ट ग्लास, ऑप्शन बी क्वार्ट्ज ग्लास, ऑप्शन सी पायरेक्स ग्लास, ऑप्शन डी फ्लिंट ग्लास। सोचिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? फ्लिंट, option D, flint glass is the correct answer. The type of glass is used in making lenses and prism is flint glass. Next है AIDS is caused by। AIDS जो है वो किसकी वजह से होते हैं? फंगल इन्फेक्शन, वायरस, बैक्टीरिया, हेलमिथ। सोचिए इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर बहुत इजी है। एड्स कॉज होते हैं वायरस की वजह से। एड्स जो है वो वायरस की वजह से होता है। ओके एवरीवन, थैंक यू फॉर वॉचिंग। डू लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करें और उनसे बोलिए कि लाइक करें, कमेंट करें और अपने और भी दोस्तों को शेयर करें। टिल देन टेक केयर, गुड बाय, सी यू।